दोस्तों आप देख सकते हैं। हाँ जी, क्या हाल? बढ़िया सब। तो हाँ दोस्तों, मैं आपका अपना शिव कुमार लेके आऊँ आपके सामने नया वीडियो। तो दोस्तों आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो की नई नोटिफिकेशन समय पहले आपके पास हो। तो दोस्तों ठंड बहुत है, क्या करना चाहिए? मुझे नहाना है और मेरे घर हीटर नहीं है, तो क्या किया जाए? आइडिया, चलो हीटर बनाते हैं। तो हीटर बनाने के लिए क्या क्या चीज़ लगेगी मैं आपको दिखाता हूँ और आपको बनाना सिखाता हूँ, ठीक है? चलो चालू करते हैं। चलो दोस्तों चालू करते हैं। सबसे पहले क्या करना होगा, हमें ग्लास लेना होगा, कैंची लेनी होगी, चम्मच लेनी होगी, ब्लेड लेनी होगी और माचिस लेनी होगी और वायर लेना होगा। कुछ नहीं करना है, सिंपल सा फंडा है।
सकते हैं पानी गर्म हो चुका है। ये हमारा चाइना का हीटर ये हमारा चाइना का हीटर। तो पानी गर्म हो चुका है। बस। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। बाय। जय हिंद, जय भारत। तो आज दोस्तों आपको कैसी लगी हमारी वीडियो, लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।